अभी जो मोबाइल आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रही है, ये वन प्लस का नॉट 2 मोबाइल है, जिसमें कि ऑलरेडी एक नया कॉम्बो पहले से ही लगाया जा चुका है, लेकिन कुछ ही देर के बाद कॉम्बो पूरी तरह ब्लैंक हो गया और पूरा एक कॉम्बो का नुकसान हो गया। लेकिन उसके बाद इसको लगाने के लिए हिम्मत दुकानदार के पास नहीं हुआ, तो वो हमारे पास लेकर आए और बोले कि आप इसमें एक नया कॉम्बो डाल दीजिए, क्योंकि हमने लगाया था तो वो पूरी तरह ब्लैंक हो गया और हमारा एक कॉम्बो का नुकसान हो गया। तो हमने बोला ठीक है, कुछ देर बैठ जाइए, हम एक नया कॉम्बो डालकर दे देते हैं। और थोड़ी देर की मेहनत के बाद उसमें हम एक नया कॉम्बो डालकर चेक करके उनको रबड़ लगाकर दे देते हैं।